बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। मौसम की तब्दीली की वजह से काफ़ी व्यूअर्स को मसाइल बनना शुरू हो जाते हैं। खांसी, रेशा, बलगम, बुखार, ये मसाइल शुरू हो जाते हैं। डस्ट एलर्जी के मसाइल शुरू हो जाते हैं। क़ुव्वत मुदाफ़त की कमी की वजह से ये सारे मसले बनते हैं। आज मैं आपको एक बहुत आसान सा कावा बता रहा हूँ। इसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह पुराने से पुराना जो नज़ला ज़ुकाम वो भी ख़त्म होगा। आपकी क़ुव्वत मुदाफ़त में इजाफ़ा होगा। खांसी, रेशा, बलगम वगैरह ये भी ख़त्म होगा। अगर आप इसको गाहे बगाहे वैसे जान के हफ़्ते में 1-2 मरतबा पीते रहेंगे तो आप इन मसाइल से महफूज भी रहेंगे। यानी कि आपको खांसी, रेशा, बलगम वगैरह जो भी है ये सारे मसले इंशाल्लाह आपके करीब भी नहीं आएंगे। करना कुछ यूँ है कि आपने 19 दाने लेने हैं, इनके 19 पीस ले लें इसके काली मिर्च के। आधी चम्मच चाय वाली आपने इसमें डाल देना मेथी दाना, और चाय वाली चम्मच का तीसरा हिस्सा आप 1 गिलास पानी में ही डाल दें कलवंजी, और इसमें 1 अदद अंजीर डाल दें। तो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, स्क्रीन पर भी लिख दूँगा। ये आपने सारी चीज़ें 1 गिलास पानी में भिगो देनी है रात को। दूसरे दिन सुबह पानी को 2-3 जोश दें। उसके बाद पानी को अच्छे तरीके से छान लें। छानने के बाद इसमें आप हस्बे ज़ायक़ा शहद या गुड़ डालकर इसको नीम गर्म हालत में पी लें। इसी तरीके से आपने ये इस्तेमाल करना है शाम को, यानी कि सुबह को भिगो दें, शाम को जोश देकर सारी चीज़ों को पानी उबाल कर ये आपने छान कर पी लेना है। यानी कि 2 टाइम ये इस्तेमाल कर लें, जिसको ये मसला लाहक हो गया। इंशाल्लाह 2-3 मरतबा पीने से ही ये आपके मसले ठीक हो जाएंगे। आप इस कावा को अगर गाहे बगाहे ज़िंदगी में पीते रहेंगे तो इंशाल्लाह आपको किसी भी किस्म के ऐसे मसाइल का सामना करना नहीं पड़ सकता, यानी कि आपको ऐसे मसाइल से महफूज रहेंगे। शुक्रिया। तो व्यूअर्स, वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। नमाज जो आपने 5 वक्त की ज़रूरतमंदी के साथ पढ़नी है, तौबा इस्तग़फ़ार करनी है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक ज़िंदगी में भी आपके लिए आसानी पैदा करेंगे और आखिरत में भी। जिन व्यूअर्स ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, ताकि आपको हमारी आने वाली अच्छी मालूमात उसका ज़्यादा आसानी के साथ मिलते रहे। दुआओं में याद रखिएगा। फ़ी ईमान अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।